मादरचोद बहुत हार्ड। एक और है, एक और है। अरे मादरचोद। सो हेलो गेमर्स, कैसे हैं आप लोग। सो गाइज आज की वीडियो होने वाली है कतई ओपी सी होने वाली है गाइज। तो जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गाइज, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो। और गाइज अब से मैं क्या क्या डेली इस वीडियो डालूंगा गाइज, तो वीडियो को लाइक करते रहिए गाइज और ऐसे ही सपोर्ट करते रहो गाइज। अब बढ़ते गेम प्ले की ओर। तो गाइज आ चुके हैं अरे पॉचिंकी में गेम गाइज, टॉप और है तो तुमसे पॉचिंकी में ज्यादा गाइज तड़ाड़ में। अभी मैं स्टार्टिंग में ही आपको इतना अच्छा क्लास मिलेगा ना गाइज कि आपको वीडियो को लाइक करना हेलो। पड़ेगा गाइज। और गाइज अब मैं वॉइस ओवर नहीं करने वाला हूँ गाइज, हाँ तो कभी नहीं उसको करना, बस जानते हो, वो स्टार्टिंग जो में वॉइस ओवर अनलिमिटेड करूँगा आया है गाइज। ना अभी तो हम लोग गेम में, प्ले देखो। उसका द फुल सेट निकल गया है। हाँ व्हाट्सएप पे स्टोरी डाला था। बंदा आया। कहा सामने। लो भाई, शॉटगन है। आ गया। मादरचोद बहुत हार्ड। एक और है, एक और है। आठ, आठ, फाड़ दिया। गलत। बंदा आया। अबे सामने सामने ऊपर। बंदा आया नीचे। मार। फर्स्ट एड है। अरे बॉट है नीचे। हाँ इधर है, इधर इधर। आ जाओ। घर के अंदर, घर के अंदर Marked सामने a वाला। location. अरे यहाँ पे है। नॉक कर दिया। खत्म। बंदा आया, इसका बंदा आया, बंदा आया शायद। उठ से पाया यहीं कहीं से। बंदा आया। सामने बॉट है शायद। मार मार मार। I need a side scope. बंदा मेरी तरफ आओ, फुट से रहा है। सामने सामने, यहाँ Watch पे, यहाँ पे। out. अंदर अंदर।
जल्दी मार बे उसको, बॉट है पीछे। चल मार मार, बॉट मार, बॉट मार। यहाँ पे भी आया। अरे ये बार बार हम अपनी काटते हैं होम पे तो। Watch out! बंदा है उधर। आ गया। अरे मादरचोद, ओम चला रहा है कोई। ऊपर चलना उधर ना ना ऊपर है। रुक जाओ। अरे ये कैसे? सामने गाड़ी है। हाँ हाँ अरे हमको एक्सटेंडेड मैग मिल जाए यार। बंदा आया। अरे साला गलती से मर गया वो। अरे सामने गाड़ी लगा हुआ है वो। ए रुकोगे थोड़ा सा, रिस्टार्ट करके आए हैं। चलो तो जल्दी जल्दी आओ, जल्दी आओ। ठीक है।
इस पे ओम था, ले लिया। रिस्टार्ट कर लेंगे तो सही हो जाएगा। चलो रिस्टार्ट मार रहे हैं हम, यहीं पे सीढ़ी पे ही है। यहाँ पे Marked a रुकना। location. Watch भाई out! दोनों वहीं पे हैं। भाई हमको मत खत्म करे यार। जिसको डैमेज दिया तुम यो यो यो